Hello students. In the previous video, we understood the summary of the chapter, the letter. In today's video, we'll discuss some important questions, short answer type, for the same chapter, the letter, written by Dhoomketu. The first question over here is, give a description of Ali. Hum Ali ke bare mein janenge ki wo kaisa dekhne mein lagta tha aur kaisa tha. Ali was an old fellow. He was quite poor and wore torn clothes. He depended heavily on the stick while walking. Ali ek bahut boodha person tha. Gareeb bhi tha aur phate purane kapdon se thand ko dhakne ki koshish karta tha. Aur apni body ko thoda balance karne ke liye wo ek chhadi ka sahara leta tha. In young age, he was a clever hunter. Young age mein Ali kuch aur hi tha. Wo ek bahut hi chalak shikari tha. His sharp eyes couldn't miss his mark and he enjoyed hunting almost every day. Uski tez aankhein apna shikar dhoondne mein zara bhi chook nahi karti thi. Aur hunting ko, shikar ko wo har din bahut maze se enjoy karta tha. Since his daughter Miriam got married to a soldier and went to Punjab, he lost all the charm of his life and could no longer enjoy hunting and gave it up. Jab se uski daughter, uski ek hi beti, ek hi child Miriam ki shaadi hui ek soldier se aur wo Punjab chali gayi, uske baad uski life ka sara charm khatam ho gaya. Ab use hunting bhi achhi nahi lagti thi aur usne puri tarah se hunting chhod di thi. Second question, describe the postmaster. Is chapter mein Ali aur postmaster ka major role hai. So ab hum postmaster ke bare mein janenge ki wo kaisa vyakti tha. The author has described the postmaster as an inexpressive fellow and has compared him to a pumpkin. Jaise hum commonly kisi ko kaddu keh dete hain, isi tarah se postmaster ki chhavi bhi aisi hi thi. Uske chehre par koi expression nahi. Aise lagta tha ki uske man mein koi warmth of feelings nahi hai. Devoid of emotions. Man mein koi emotions nahi. No warmth of feelings. Kisi ke liye koi pyar, koi daya nahi. Such men are usually seen as schoolmasters, office clerks and postmasters. Is tarah ke log hamesha is tarah ki category mein aate hain. Schoolmasters aise hi dekhe jate hain, thode rookhe se. Ya fir office ke clerks ya fir postmasters. There is no liveliness on their faces. Hum unke chehre par kabhi koi emotion ya koi aur bhav dekhte hi nahi. These kind of people carry out their job without any compassion or feeling. Unse baat karne ka kisi ka man nahi karta. Aisa lagta hai ki wo apna kaam bas chup-chap karte hain bina kisi daya ke ya bina kisi feeling ke. The postmaster initially could not understand Ali's feelings, but later on, when his daughter fell ill, he could understand Ali's heart. Postmaster pehle to bahut hi rookhe tarike se Ali se pesh aaya, lekin jab uski apni beti kisi dusre shehar mein jo rehti thi wo bimar pad gayi aur uski khabar nahi aayi time pe, to use samajh mein aaya ki Ali ka dil कैसे परेशान होता होगा अपनी बेटी की लेटर के लिए. थर्ड क्वेश्चन, व्हाई डिड अली गिव अप हंटिंग. अली ने शिकार करना क्यों छोड़ दिया. इन यंग एज अली वॉज अ क्लेवर शिकारी. हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि यंग एज में अली एक बहुत ही शार्प हंटर था.
Hunting had become an addiction for him. Hunting uske liye ek aadat si ban gayi thi. He could not miss a day without hunting. Hunting ke bina wo ek din bhi nahi reh pata tha. At that time, he never realized how young ones of birds and creatures would feel when their parents would be parted from them. तब उसे जरा भी एहसास नहीं होता था कि जब पक्षियों के छोटे छोटे बच्चे उनके पेरेंट्स से बिछुड़ जाएंगे तो उन्हें कैसा लगेगा. ओनली when his daughter Miriam got married, लेकिन जब उसकी बेटी की शादी हुई एंड शी वेंट टू अनदर स्टेट, ही अंडरस्टूड द मीनिंग ऑफ लव एंड सेपरेशन. तभी उसे समझ में आया कि प्यार का मतलब क्या होता है और किसी से बिछड़ जाने का मतलब क्या होता है. ही कुड नो लॉन्गर एंजॉय द स्पोर्ट्समैनशिप एंड अ टेरर फिल्ड हिम व्हेन ही सॉ द यंग बर्ड्स लेफ्ट बिहाइंड बीरेफ्ट ऑफ देयर पेरेंट्स. तब उसे समझ में आया कि ये क्या होता है और जो स्पोर्ट्समैनशिप थी, जो स्पिरिट थी एक शिकारी की, वो अब नहीं रही. जब भी वो यंग बर्ड्स को देखता था जो अपने पेरेंट्स से बिछड़ जाते थे, उसके मन में एक अजीब सा टेरर क्रिएट हो जाता था, वो डर से कांप जाता था. ऐसा सोचते हुए उसने हंटिंग बिल्कुल छोड़ दी. नेक्स्ट क्वेश्चन. पोस्टमास्टर वॉज अ चेंज्ड लीफ नाउ. कमेंट. चेंज्ड लीफ का मतलब होता है एक चेंज्ड पर्सनालिटी. पोस्टमास्टर के अंदर क्या चेंजेस आए और कब चेंजेस आए. द पोस्टमास्टर्स एटीट्यूड चेंज्ड कंसिडरेबली व्हेन हिज ओन डॉटर्स लेटर डिड नॉट कम दैट डे. ही वॉज एंक्शियसली वेटिंग फॉर द न्यूज ऑफ हर हेल्थ. पोस्टमास्टर का एटीट्यूड बिल्कुल चेंज हो गया जब उसकी अपनी डॉटर की लेटर नहीं आई उस दिन जिस दिन वो इंतजार कर रहा था, क्योंकि वो बीमार थी और उसकी सेहत के बारे में उसे बहुत फिक्र हो रही थी, इसलिए वो बड़ी ही बेताबी से उसकी लेटर का इंतजार कर रहा था. ही वॉज बिकमिंग इम्पेशेंट फॉर नॉट रिसीविंग इट. उसे ना मिल पाने के कारण वो बहुत ही बेहिसाब तरीके से बेतहाशा हो रहा था, उसको मन में चैन नहीं था. दो ओनली अ डे हैड पास्ड, हालांकि एक ही दिन निकला था. एंड कंपेयर द सिचुएशन विद अली, जो 5 ईयर्स से लगातार अपनी बेटी की चिट्ठी के लिए लगातार पोस्ट ऑफिस आता रहा. नाउ हिज ओन हार्ट रिकॉग्नाइज्ड द सफरिंग हार्ट ऑफ अली हु वेटेड 5 लॉन्ग ईयर्स फॉर हिज डॉटर्स लेटर. अब पोस्टमास्टर का हार्ट पोस्टमास्टर का नहीं बल्कि एक पिता का दिल था जिसने अली के दिल को पहचाना और उसके दुख को समझा. ही ऑलमोस्ट रिसीव्ड अ शॉक दैट मॉर्निंग व्हेन ही सॉ एन एनवेलप एड्रेस्ड टू कोचमैन अली. और जिस दिन वो अपनी बेटी की चिट्ठी का इंतजार कर रहा था, चिट्ठियां छांटते हुए उसके हाथ में एक लिफाफा आया, उस पर कोचमैन अली का नाम लिखा था. उसे लगा कि एक शॉक लग गया उसके. पहले उसे लगता था कि अली शायद मजाक कर रहा है, कौन लिखेगा उसको चिट्ठी, किसके पास इतना टाइम है, पता नहीं वो सच बोलता भी है या नहीं. लेकिन अब उसे समझ में आया कि वो वाकई बिल्कुल सच्चाई से अपनी बेटी की चिट्ठी का इंतजार कर रहा था. द हॉटी टेम्पर ऑफ द स्ट्रिक्ट पोस्टमास्टर क्वाइट लेफ्ट हिम इन सोरो एंड एंग्जाइटी. जो एक गुरूर वाला दिल था, जो बहुत ही रौब दिखाने वाली एक पर्सनालिटी थी, वो सब चली गई. एक दुखी मन, एक परेशान दिमाग, उसने उसके मन में घर कर लिया और पोस्टमास्टर का एटीट्यूड बिल्कुल चेंज हो गया. नाउ दैट हार्ट वॉज अ फादर्स हार्ट विच वॉज लेड बेयर. अब उस दिल में ना कोई ईगो थी, ना डिवॉइड ऑफ इमोशंस था, सारे इमोशंस सरफेस कर गए और अब उसे सिर्फ दुख हो रहा था कि उसकी बेटी की चिट्ठी नहीं आ पा रही. ही केम टू नो एट वंस
that his daughter Miriam must have written that letter to him. Coachman Ali ka envelope dekhte hi usse samajh mein aa gaya ki uski beti Miriam ne ye chitthi likhi hogi usse. He then decided to personally hand over the letter to Ali. Aur usne decide kiya ki jab Ali ab aayega early morning post office mein to wo khud hi usko apne haath se wo chitthi dega. Next question. Whom did Ali meet while coming out from the post office? What request did he make to him? Jab last day Ali post office gaya to bahut bimar halat mein tha. Uski himmat jawab de chuki thi. Halanki uske man mein abhi bhi pura vishwas tha ki uski beti ki chitthi aayegi zarur. Lekin physically exhaust hone ki wajah se wo aur intezar nahi kar sakta. आंखों में आंसू लिए जब वो पोस्ट ऑफिस से बाहर आ रहा था तो कोई उसे पीछे से समझ में आया कि कोई आ रहा है. वो कौन पर्सन था और उसने उससे क्या हेल्प मांगी. आंसर इज अली मेट वन ऑफ द क्लर्क्स ऑफ द पोस्ट ऑफिस व्हाइल कमिंग आउट ऑफ इट. हिज नेम वॉज लक्ष्मी दास एंड ही सीम्ड टू बी अ जेंटल पर्सन. जब अली पोस्ट ऑफिस से बाहर आ रहा था तो वहां का एक क्लर्क जिसका नाम था लक्ष्मी दास वो बाहर आया. अली ने मुड़कर देखा. उसे लगा कि ये उसकी मदद करेगा. अली स्टॉप्ड हिम एंड गेव हिम 5 gold coins एंड रिक्वेस्टेड हिम टू कीप हिज डॉटर्स लेटर ऑन हिज ग्रेव. जब लक्ष्मी दास को उसने 5 gold coins का बॉक्स पकड़ाया तो उसने बड़ी हैरानी से कहा कि तुम ये रख लो, मेरे तो किसी काम के नहीं है, लेकिन जब मेरी बेटी की चिट्ठी आएगी तो उसे किसी एड्रेस पर जरूर दे देना. और जब लक्ष्मीदास ने इंक्वायरिंगली पूछा कि कहाँ देनी है तो अली ने बड़ी ही कन्विंसिंगली कहा कि उसकी ग्रेवयार्ड पे. लक्ष्मीदास हैरान हो गया. दो ही हैड इमेंस फेथ दैट द लेटर वुड बी रिसीव्ड बट हिज फिजिकल हेल्थ नाउ गॉट एग्जॉस्टेड. क्योंकि उसके मन में बहुत विश्वास था लेकिन उसकी फिजिकल कंडीशन बिल्कुल भी फेवरेबल नहीं थी. वो एग्जॉस्ट हो चुका था इसलिए उसे लग रहा था कि अगर लेटर आई तो उसकी ग्रेवयार्ड तक वो लक्ष्मीदास पहुंचा देगा. सो ही जस्ट वांटेड द लेटर टू बी रिसीव्ड बाय हिम. वो ये चाहता था कि मरने के बाद भी अगर लेटर आती है तो वो उसकी ग्रेवयार्ड पर रख दी जाए. थैंक यू.